अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बट यहाँ पर एक टिप आपसे शेयर करता चलूँ कि अगर आपके मोटर के ब्लोअर में अगर साउंड आ रहा है चलने के टाइम पर, तो उसका एक रीज़न ये होता है कि यहाँ पे हमारी मोटर की फाउंडेशन बैठती है और उस तरफ से ब्लोअर होते हैं जहाँ दोनों तरफ रॉड लगती है आकर के, और मोटर को बेसिकली बैलेंस करने के लिए जो हमारा बुश यूज़ होता है वो ये वाला बुश है। और अगर ये इस तरह से ख़राब हो जाता है तो हमें इसको रिप्लेस करना पड़ता है। तो मोटर को खोलने के बाद एक बार अच्छे से इसे निकाल लेते हैं, और इसे निकाल लेने के बाद हमारे पास जो नए रबर बुश होते हैं इस तरह के, इस तरह से इन्हें रिप्लेस करके वापस मोटर पे बिठाकर जो है वो दोबारा फिक्स कर दिया जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो। सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।